सहमी सहमी सी हवा ने फिर एक बार गुदगुदाया कानों में धीमी ध्वनि से। सरसराहट की आवाज के साथ खुशियों और ठहराव के ठिकानों की चर्चा बड़े अदब और खुशी से। महकते गुलाबों की मासूमियत सी फरमाइश की हो जैसे दबी आवाज में। सहमी सहमी सी हवा ने फिर एक बार रुख मोड़कर मेरी ओर देखकर कहा, क्यों न मान जाते हो? कहां किस रूह की पहचान तलाशते हो? रुको और ठहराव को पहचानो। धूल आईने पर नहीं, आंखों की रोशनी की दवा ढूंढना बंद कर डालो। सुनो, ठहराव को पहचानो, खुद में बसे खुदा को जानो, पहचानो। विनीत के साथ आप हैं शब्दों का काफिला में। सुनते और सुनाते रहें।